बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब बहन भाई। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के करम से ठीक होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बिरयानी। मेरा बहुत दिल कर रहा था बिरयानी खाने का। मैं कहा चले आज बिरयानी बनाते हैं। मैंने घी और प्याज पहले से कढ़ाई में डाल लिया हुआ है और ये सारा कुछ रेडी है। मीट, ये टमाटर हैं और ये हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट है। ठीक है, सारा कुछ रेडी है। चावल भी साफ़ करके भिगो दिए हुए हैं। और प्लीज़ गाइस लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय वीडियो। दूसरे लोगों को प्रमोट करने के बजाय अपने मुल्क के लोगों को करना चाहिए। अपने लोगों को अपना टैलेंट आगे लेके आना चाहिए। और आ जाए कमेंट में सब बताएं किस किस ने बिरयानी खानी है, किस किस का दिल कर रहा है और किस किस की फेवरेट है बिरयानी। मेरे ख्याल से सब की फेवरेट होगी ये। तो कोई ऐसा शेफ नहीं होगा जिसकी फेवरेट नहीं होगी ये बिरयानी। बिरयानी है ही ऐसी चीज़ कि बंदा ना चाहते हुए भी नहीं छोड़ता इसे। और अल्लाह करे हमारे मुल्क के हालात बेहतर हो जाएं। हम सब दुआ करेंगे मिल के, अल्लाह ताला हमारे मुल्क को इस मुसीबत से निजात दे। आमीन। और गाइस क्या हो रहा है आजकल? और साथ हम बनाएंगे इंशाल्लाह रायता। ये देंगे हमारा, इसकी वजह से थोड़ा सा ना इसे हिलाएंगे। और ये टमाटर और ये चटनी और ये प्याज, ये मैंने सारा कुछ रेडी करके रखा हुआ है। और ये चावल भी साफ करके भिगा के रखे हुए हैं। तो चलिए देखते हैं। हमारा प्याज ब्राउन हो गया जी। तो गाइस देख सकते हैं आप, तो मेरा प्याज ब्राउन होना शुरू हो गया जी। तो गाइस प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मीट। ठीक है, ये ऐसे साथ फ्राई भी हो जाएगा और सारा कुछ ऐसे रेडी हो जाएगा। बड़े अच्छे से हो जाता है ऐसे जी। तो गाइस देखिए साथ साथ हमारा मीट भी फ्राई हो गया। और अब इसमें जाएंगे टमाटर। और ये मिर्च अदरक का पेस्ट। बड़े मज़े बनने वाली है बिरयानी। किस किस को पसंद है कमेंट करके बताएं। माय वीडियो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जी गाइस। तो जैसा कि ये देख रहे हैं कि कितना अच्छा हो गया। अब हम इसमें तमाम मसाले डालेंगे। नमक 1 टीस्पून, और 2 टीस्पून, ये 2 टीस्पून हो गया।
और इसमें हम रेड मिर्च पाउडर वाले नहीं डालेंगे, ये वाले डालेंगे रेड वाली से, ठीक है। और ये 1/2 चम्मच और जाएंगे, और जो बिरयानी मसाला इसमें जाएंगे, और ब्लैक पेपर, और इसमें जाएगा ज़ीरा, इसमें जाएगा ज़ीरा। तो अब हम इसे मिक्स करेंगे। मैंने टमाटर ज़्यादा डाले, बहुत मज़े की बनेगी, स्पाइसी। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। ज़्यादा टमाटर डाल के बिरयानी बना के देखिए, वो बड़ी मज़े की बनती है। तकरीबन 5 से 6 टमाटर डाले मैंने इसमें। तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर बाद। जी तो गाइस, पानी हमारा बॉयल हो चुका है, रेडी। चावल मैंने डाल दिए हैं अब इसमें, और ये देखिए चावल इसमें चले गए हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर एक कंप्लीट डिश के साथ। जी तो गाइस, अब पानी डाल दिया है, अब पकने के लिए रेडी है। और जब तक हम अपना रायता बना लेते हैं, ठीक है। स्पूनर की मदद से थोड़ा सा दही को हटा देंगे, क्योंकि इसमें जो ये होते हैं वो थोड़े से ना मिक्स हो जाए, जब दरा सा ना रहे, मिक्स हो जाए, गाढ़ा सा बन के तैयार हो। अच्छा, थोड़ा सा पानी, ये हो गया। तो अब इसमें जाएगा ये सारा सामान, ये चटनी, ये टमाटर और प्याज। बहुत अच्छा बनेगा, देख सकते हैं, बहुत गाढ़ा बना। इसमें थोड़ा सा, ओहो गिर गया, अब तुम थोड़ा सा नमक डालेंगे, 1/2 टीस्पून, सम ब्लैक पेपर, एंड थोड़ा सा ज़ीरा, और चीज़ें जनाब हमारा रायता बन के हो गया। रायते में आ जाए जिसने खानी है बिरयानी, बड़ी मज़े की बनेगी, बड़ी मज़े की बनने वाली बिरयानी। रायता तो हमारा बन के हो गया रेडी। इतना सा काम था, सारा कुछ रेडी करके रखा हुआ था मैंने। सारा कुछ रेडी होना टाइम बच जाता है और काम जल्दी ख़त्म हो जाता है। जी तो फाइनली गाइस, हमारी बिरयानी बनके हो चुकी है रेडी, और कंप्लीट गार्निशिंग के बाद आपके सामने है। बहुत मज़े की बनी है। आ जाए जिसने खानी है, और कमेंट करके बताएं किस किस को बिरयानी पसंद है और कैसी लगी मेरी ये वीडियो। और मेरी इस वीडियो पे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, एंड खुश रहें, खुश रखा करें, जहाँ रहें आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।